बाबा गुरु नानक साहिब जी, सब तो पहले सब नूं वधाइयां होण ते वीडियो नूं दब के शेयर करो। नवा मेरा पेज है, इनू फॉलो करो ताकि दुनिया नूं पता चले कि सिख मुसलमान दा भाईचारा। मौलाना उस्मान लुधियानवी साहब है, उन्हां दी बड़ी देर तो रिक्वेस्ट आउंदी सी कि इस वीडियो ते लाजमी रिएक्ट करो। पहले तो आपां वीडियो देखने हैं कि मौलाना उस्मान लुधियानवी साहब बाबा गुरु नानक साहिब जी दे बारे की कहिंदे है, फिर आपां गलबात कर रहे। गो ਜਿਹੜੀਆਂ ਵਕਤ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਪੰਡਤਾਂ ਤੇ ਮੌਲਵੀਆਂ ਨੇ ਗਲਤ ਰਿਵਾਜ ਆਪਣੇ ਢਿੱਡ ਲਈ ਪਾਲੇ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਸਿੱਧੇ ਰਾਹ ਪਾਇਆ। ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ, ਜਿਹੜੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਆਖਰੀ ਨਬੀ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਫਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿੱਥੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਿਖਾਈਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਉਹਨੇ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਲਮ ਚੱਕਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ। ਪੀਰ ਬਾਬਾ ਹਿੰਦੀ ਦੇ ਨਾਂ ਤੋਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਆਪਣਾ ਪੀਰ ਮੰਨਦੇ ਆਏ ਨੇ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਇਕੱਲੇ ਸਿਰਫ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਾਬਾ ਸਾਡਾ ਵੀ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਸੀ, ਅੱਜ ਵੀ ਹੈ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹੇ। ਇਹ ਧਰਮਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਇਹ ਸੰਦੇਸ਼ ਹੈ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਵਕੜੀ ਪਾਈ ਜਾਏ। ਹੁਣ ਉਸ ਗੱਲ ਵਕੜੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਕੋਈ ਲੋਕ ਗੱਲ 'ਚ ਫੰਦਾ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਉਹ ਧਰਮ ਦੀ ਸਹੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਬਿਆਨ ਕਰ ਪਾ ਰਹੇ। ਪੰਜਾਬੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਹਾਂ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਨੂੰ ਲਿਖਣੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਪੰਜਾਬੀ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਨਹੀਂ ਰਵਾਂਗੇ। ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਨੇ ਜੇ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਛੱਡ ਦੋਗੇ ਮਰ ਜਾਓਗੇ। ਇਸ ਵਕਤ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਾਇਬ ਸ਼ਾਹੀ ਇਮਾਮ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਾਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ 550 ਸਾਲਾਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਿਹਾੜਾ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮਨਾਇਆ ਜਾਣਾ, ਉਸ ਨੂੰ ਇਹ ਕਿਸ ਨਜ਼ਰੀ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਨੇ। ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਉਲੀਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ 550 ਸਾਲਾਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਿਹਾੜੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਸਮਾਗਮ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਜੋ ਬੜਾ ਮਿਹਰਬਾਨ ਅਤੇ ਨਿਹਾਇਤ ਰਹਿਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੋਂ ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਫਿਰ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਸੀ ਭਾਈਚਾਰੇ ਅਤੇ ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਭਲੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ 550ਵਾਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਅਸੀਂ ਮਨਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਵੱਖ ਵੱਖ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵੱਸਦੇ ਨੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਧਰਮਾਂ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਬੜਾ ਉਤਸ਼ਾਹ ਹੈ ਔਰ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਸਤ੍ਹਾ 'ਤੇ ਉਹ ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਦੀ ਸ਼ਤਾਬਦੀ ਮਨਾ ਰਹੇ। ਅੱਜ ਲੁਧਿਆਣਾ ਵਿਖੇ ਸਿੱਖ ਫੋਰ ਅਲਾਇੰਸ ਵੱਲੋਂ ਗਲੋਬਲ ਸੈਮੀਨਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਹ 'ਚ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਅੱਜ ਮੁਸਲਮਾਨ ਵੀ ਭਰਾ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ, ਖਾਸ ਕਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਆ ਰਿਹਾ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚੋਂ, ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਉਹ 25 ਨੂੰ ਲੁਧਿਆਣੇ ਪਹੁੰਚ ਰਿਹਾ। ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ, ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੀ ਬੜੇ ਸਤ੍ਹਾ 'ਤੇ ਤਿਆਰੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਸਵਾਗਤ ਦੇ ਲਈ। ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ 550 ਸਾਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਇੱਕ ਸਮਾਂ ਆਇਆ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਧੰਨ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਸਰਬ ਸਾਂਝੇ ਸੰਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦਾ, ਅਤੇ ਅਸਲ ਸੰਦੇਸ਼ ਹੀ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਸੀ ਭੇਦਭਾਵ ਖਤਮ ਕਰਕੇ, ਨਫ਼ਰਤਾਂ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਕੇ, ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੈਗਾਮ ਹੈ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਈਏ। ਲੁਧਿਆਣਵੀ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਸਿੱਖਿਆਵਾਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਨੇ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿੱਖਿਆਵਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਲੋਕ ਉਸਦੇ ਉੱਪਰ ਅਮਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਅੱਜ, ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਨਿਗਾਰਾ ਹੈ? ਦੇਖੋ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਅਗਰ ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹੋਗੇ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਿੰਦੂ ਧਰਮ 'ਚ ਅਤੇ ਇਸਲਾਮ ਧਰਮ 'ਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਰੂਤੀਆਂ ਪੈਦਾ ਹੋਈਆਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਵਕਤ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਪੰਡਤਾਂ ਅਤੇ ਮੌਲਵੀਆਂ ਨੇ ਗਲਤ ਰਿਵਾਜ ਆਪਣੇ ਢਿੱਡ ਲਈ ਪਾਲੇ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ 'ਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਸਿੱਧੇ ਰਾਹ ਪਾਇਆ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, 550 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦ ਇਹ ਸੰਦੇਸ਼ ਦੁਬਾਰਾ ਜਾਏਗਾ, ਅੱਜ ਕਈ ਕਰੋੜਾਂ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈ ਕੇ ਇੱਕ ਸਿੱਧੇ ਰਾਸਤੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੱਲਦੇ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਇਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋਏਗਾ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪੈਗਾਮ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਵਧੇਗਾ, ਲੋਕ ਇਹ ਤੋਂ ਫਾਇਦਾ ਚੱਕਣਗੇ। ਜ਼ਰੂਰ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਇਹ ਸੈਮੀਨਾਰ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਜਾਂ ਜੰਗਲ ਲਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਇੱਕੋ ਸਿੱਖ ਵੱਲੋਂ ਖਾਲਸਾ ਏਡ ਵੱਲੋਂ ਕੁਛ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਤਕਰੀਬਨ ਤਮਾਮ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੰਜਾਬੀ ਸਭਾਵਾਂ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿੱਦਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਿੱਖ ਸਾਂਝਾ ਮਲੇਰਕੋਟਲੇ ਤੋਂ ਨੇ, ਜਾਂ ਉਹ ਹਿੰਦੂ ਵੀਰਾਂ ਦੀਆਂ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਆਪਣੇ ਮੁਤਾਬਕ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਇਹਦੇ ਫਾਇਦਾ ਹੋਏਗਾ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਸਾਂਝੇ ਰਹਿਬਰ ਹੋਏ ਨੇ, ਮੁਸਲਿਮ ਭਾਈਚਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਨਜ਼ਰੀਏ ਨਾਲ ਦੇਖਦਾ ਅੱਜ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੇ? ਦੇਖੋ, ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹੋਗੇ
ते गुरु नानक देव जी दे शुरुआत दे विच ही भाई मरदाना जी ने उन्हां दा साथ देना शुरू किया और एक दो दिन की सांझ नहीं पाई। 28 साल तक भाई मरदाना जी उन्हां दी सेवा च रहे। दरियाए खुरम दे कंडे भाई मरदाना जी ने आखिरी साह लिती, उत्थे उन्हां दी कबर शरीफ बनाई गई है। तो उन्होंने भी गुरु साहब तो असीस मंगी सी कि मेरी तुहाडी निभ जाए, यानी पूरी दुनिया जिहड़े मुसलमान वसदे ने उन्हां दी सिखां दे नाल आपस दे विच प्यार मुहब्बत जिहड़ा है वह कायम रहे। तो मैं समझदा कि मुसलमाना च एक बहुत वड्डा मुसलमान गुजरिया जिन्हों अलामा इकबाल के नाँ तो लोग जानते। तो इकबाल ने जिहड़ियां भी गल्लां अज तक कीतियां ना वो सटीक कीतियां ते ठोकवियां कीतियां। इकबाल कल्ला एक ऐसा शायर है जिहदे कलाम के उत्ते हुण तक कई हज़ार किताबां उहदे डेफिनेशन च छप चुकी हैं, इकबाल दे डेफिनेशन दे। ते इकबाल ने अल्लाह ताला दी हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जिहड़े मुसलमानां दे आखिरी नबी ने उन्हां दी सिफत तो बाद जिथे मुसलमानों नूं बहुत सारियां गल्लां सिखाइयां, इन्हां गल्लां दे विच अगर उन्हें पूरी दुनिया च किसी बंदे की तारीफ दे उत्ते कलम चक्या है तो धन धन गुरु नानक देव जी। ते पीर बाबा हिंदी दे नाँ तो गुरु नानक देव जी नूं मुसलमान जिहड़े आ शुरू तो अपना पीर मानते आए हैं। मैं तो हमेशा सानू इस गल का बड़ा माण रहिंदा है कि भाई मरदाना जी तो लैके अज तक बाबा जी कल्ले सिर्फ सिखां दे नहीं है, बाबा साडा भी है, पहला भी सी, अज भी है, हमेशा रहे। एक सवाल जो इस वक्त देश दे विच बनते जा रहे हैं हालात जिहड़े ने तुहाडी भी बखूबी नज़र होगी उन्हां ते, तुहानू लगता कि अज एक बार फिर धर्मां दे नाम ते लोकां दे विच वंडियां पाउण दी कोशिश हो रही है, तुहानू तुसीं इस चीज़ नूं किवें देखदे? देखो देश जिहड़ा है वह तेजी नाल फिरका प्रस्ती वल वध रहा है। लोकां ने पहला भी हमेशा धर्म के नाँ ते राज सत्ता प्राप्त करन दी कोशिश कीती है, अज दे समें च भी फिर दोबारा लोड़ है सांझी वार्ता दी। कोई भी बंदा जिहड़ा है चाहे वह मुसलमान है, वह हिंदू है, सिख है, ईसाई है, दलित भाईचारे चों है, जैनी भाईचारे चों है, भावें बोधी है, कोई भी है, ये धर्मां दा तां ये संदेश है भी लोकां नाल गल वकड़ी पाई जाए। हुण उस गल वकड़ी नूं छड्ड के कोई लोग गल च फंदा पाना चाहते तो यदा मतलब वो धर्म की सही डेफिनेशन नहीं बयान कर पा रहे। तो इसलिए मैं समझता 550वें प्रकाश पुरब के मौके पर यह जिम्मेदारी बनती है पंजाबियों की, खासकर सिख भाईचारे की, श्री अकाल तख्त साहब तो, कि लोगों के सामने देश के जिहड़ी फिरकू नफरत बढ़ रही है और फिरकू नफरत के आधार पर लोग वोट मांग रहे एक दूजे तो, इनू खत्म करके जो संदेश है सांझी वार्ता का वो लोगों के विचार में। आखिरी सवाल के एक पंजाबी भाषा को लेकर भी बड़े सवाल खड़े किए जा रहे हैं कि देश के एक भाषा एक राज एक भाषा होनी चाहिए है, तुहानू लगता कि जिहड़ियां घट गिणतियां ने उन्हां दी भाषा नूं कितना कितें दबण दी कोशिश? देखो पहली गल तां इह कि भारत दी जिहड़ी विशेषता है वह इस गल दे उत्ते ही तां है कि इत्थे अलग अलग धर्मां दे लोग इकट्ठे होकर सांझे तौर पर रहने, ताइयों तां इह दुनिया की सब तो वड्डी डेमोक्रेसी है। और बहुत घट लोगों नूं पता है कि कोई भी एक भाषा राष्ट्र भाषा नहीं है साडे देश दी। अगर तुसीं पार्लीमेंट 'च भी सवाल पुटअप कर लो तो कानूनी भाषा जिहड़ी है हिंदी नूं ते अंग्रेजी नूं दर्जा दिता गया पूरे देश दे विच लिखाई दी भाषा दा एक दूजे नाल संपर्क साधन दी। लेकिन उस तो बाद संविधान ने इख्तियार दिता कि पंजाब वालेयां दी मातृ भाषा पंजाबी है, यूपी वालेयां दी मातृ भाषा हिंदी है, तमिल वालेयां दी तमिल है, मद्रास वालेयां दी मद्रासी है। किसी भी भाषा नूं संविधान च यह नहीं कहा गया कि भी ये मातृ भाषा नहीं है। तो मैं समझदा कि जिहड़ी मां बोली हुंदी है वो हरेक चीज़ की होंद की बुनियाद होंगी। अगर असी पंजाबी हैं, जे असी पंजाबी बोलते हैं, पंजाबी लिखते हैं, पंजाबी पढ़ते हैं, ताइयों असी पंजाबी हैं। जे असी पंजाबी बोलते ही नहीं, पंजाबी सानू लिखनी नहीं आती, पंजाबी असी पढ़ते ही नहीं, फिर असी पंजाबी नहीं रहांगे। किसी भी इलाके की होंद के लिए उत्थे दी बोली का होना बहुत जरूरी। एक छोटा जिहा किस्सा मैं तुहानू सुनाना चाहदा कि बहुत पुराने समय की गल है कि अफगानिस्तान के नेड़े एक मुल्क लगता ताजिकस्तान, उत्थे दा एक बंदा यूरोप रहन चला गया ते उहदी मां रोंदी रही 30-40 साल, कोई लोकी आंदे ही दसदे ही तेरा मुंडा उत्थे यूरोप च रह रहा है। एक दफा कोई बंदा उत्थे गया, उहनूं बंदा टक्कर गया, जद उह बंदा उहनूं टक्करिया ते उहनूं मिलिया ते उह अपने पिंड दी बोली नहीं बोल सकिया, ते उहने अपने बीवी बच्चिआं नाल मिलाया, कहिंदा देख सारे यूरोपियन बोलदे है, मेरे बच्चे भी बीवी भी। उह बंदा जद वापस पिंड परतिआ उहने उहदी मां नूं कहा भी मैं तेरे पुत नूं फिर मिल के आया, पर हुण गल्लबात दूसरी है, हुण उहनूं अपनी मां बोली भुल गई ते उहदे बच्चे भी जिहड़ी है मां बोली नहीं बोलते, उहदी बीवी भी जिहड़ी है अपने उत्थे दी बोली बोलती है। तो उस बंदे दी मां जिहड़ी है उदन डिग गई, उहदी मौत करीब आ गई, कहनी उदन नहीं पुत मरिया सी, अज पुत मर गया, पुत मेरा अज मरिया है, जद उहने सानू
साड़ी मां बोली छड़ती है तो मतलब खत्म हो गया, हुण साडा उहदा कोई रिश्ता नहीं रहा। कहिंदी अज मेरे लिए मरिया, इसलिए मैं समझदा कि जेड़े भी पंजाबी ने जे मां बोली छड़ दोगे मर जाओगे। सब तो पहला कित मर्जी जाओ अपनी माँ को सत्कार देना है, अपनी माँ बोली को सत्कार दो, यही असल पंजाबी होने का सबूत है। तो सन वधीक शाही इमाम साफ तौर पर कहा कि पंजाबी माँ बोली जो असी विसार देवे तो असी मर जावे। होर भी मुद्दों से विवाकी के साथ गलबात की सहयोगी जस्सी हरदीप सिंह पोगल स्पोक्समैन टीवी लुधियाना। बाबा गुरु नानक साहिब जी सब तो पहले तो सारियां वधाइया होण मुसलमान वालों। वीडियो नूं दब के शेयर करो ताकि लोगों नूं पता चले कि सिखां दा ते मुसलमानां दा भाईचारा कैसा होया। बाबा गुरु नानक देव जी दा पैगाम, उन्हां दा मैसेज जो मैं समझिया, जो हजे तक मैं समझिया ना, वह तुहानूं दसदा। उन्हां दा सिर्फ इक्को ही पैगाम है, लड़ाई सी, बड़े झगड़े सी, है हर बंदा अपने नाल खिच मतुली करदा सीगा, हिंदू बुद्ध मत मुसलमान ज मतलब जिन्हें भी सके। बाबा गुरु नानक साहब ने आके इस सांझे मतलब कि सांझियां गल्लां कीतियां। इन्होंने आके ये कहा वै कि नाम जपो, आए जिहड़ा नाम जपण वाला ना इक्को ही है मालक, किसी की कोई पूजा किसी की कोई पार्टी वो अगे ही सजदा करना, वो अगे ही वो अल्लाह इक्को ही है। नाम जपो, किरत करो, है मतलब कि जरा करतारपुर साहब आके उन्होंने फिर आके जो किरत की फिर अपना काम किया, अपना मतलब कि मेहनत मजदूरी की है। फिर है वंड छको, आए हाए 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 यार वंड छको दा मैं तुम्हें की दसा कि वंड छको का यह मतलब है कि ये पाकिस्तानियों मैं दसना वै कि वंड छको की हों कि खालसा एड आए पाकिस्तान के आए उन्होंने वंड के खाधा यार वैसे मतलब कि सिख जड़े है उन्होंने कहदी लौड़ है कि मुसलमानों की मदद कर दी। मतलब जो ये आप हिसाब लाओ जो तो पाकिस्तान शराब के तो पाकिस्तान बड़ी लौड़ सी है उदों फिर खालसा एड आला आया उन्हें कहा वंड छको बाबा नानक साहिब जी का पैगाम है कि वंड छको, कोई धर्म नहीं, कोई कोई इंसानियत, सरबत का भला सब तो पहले भला वै तो सरबत ही भला वै। तो जो उन्होंने फिर आके वंड छको किया ना, हाए हाए हाय वैसे यार उन्होंने भी उन्होंने सोच न उन्होंने जोड़ा उन्होंने मतलब कि पाकिस्तान वास्ते सलाब दे मुश्किल वक्त से जोड़े टाइम पाकिस्तान के काम के याद आए ना, सारे सिख सारे सिखा ने पाकिस्तान वास्ते अरदासा कीतियां। हालांकि होना तो यह चाहिए सगा सिखा तो इदा करना चाहिए कि मरते तो मरण मुसलमान इन्हें साढ़े ना बड़े थोड़े जुलम किए मरते हैं तो मरण, लेकिन नहीं उन्होंने कहा वंड छको यार ऐसे जो गल करके मैनू बड़ा ज़्यादा आनंद आंदे आ, मैनू बड़ा ज़्यादा एक ना अंदर एक बड़ी खुशी महसूस होती है। तो बाकी उस्मान लुधियानवी साहब की एक एक गल एक एक चीज़ बिल्कुल इन्होंने सही गल की है, ये साढ़े भी है। बाबा गुरु नानक साहिब जी सारिया के सांझे ही है क्योंकि इन्होंने आके पैगाम जिहड़ा दिता ना वह बड़ा वड्डा सीगा। अज भी वह पैगाम के उत्ते अमल हो जाए ना, अज भी वह पैगाम आ जाए तो लड़ाई झगड़े हर चीज़ ही खत्म हो जाती। चार दरवाजे रखे, चार दरवाजे लंगर छको जड़ा मर्जी आवे, आए हाए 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 हाए। बाकी यार उस्मान लुधियानवी साहब की जी जो जो उन्होंने कहा वै तो बाकी इन्हों गल सुन के आनंद आ गया। तुम सही गल दसा बाकी जो मैं समझना सी वो मैं तुम्हें दस दूँ, बाकी ही ख्याल है तुम्हारी की राय है तो कमेंट बॉक्स लाजमी दसो। इस वीडियो मिलेंगे तुम अगली वीडियो वास्ते ज़्यादा चाहते हैं।